like, share, comment, subscribe and hit the bell icon so you never miss a video. बन कबाब बनाने के लिए पहले हम उसकी चटनियाँ बनाएंगे। सबसे पहले हम वो वाली चटनी बनाएंगे जो हम अलग से भी खा सकते हैं और दही के साथ मिलाकर भी खा सकते हैं। 5 टेबलस्पून हरा धनिया, 3 टेबलस्पून पुदीना, हरी मिर्चें 2 से 3, लहसुन 2 जवे, वन टेबलस्पून नींबू का रस, एक टीस्पून नमक और आधा टीस्पून भुना कुटा जीरा। अब तमाम चीजों को ब्लेंड कर लें। और अब 1 कप दही में ये चटनी मिला लें। दही वाली चटनी बंद कबाब के लिए तैयार हो गई है। और अब इसको डिश आउट कर लें। और अब हम बनाएंगे हरी चटनी। 1 कप हरा धनिया, 2 टेबलस्पून पुदीना, 1/4 शिमला मिर्च, 2 हरी मिर्चें, 3 कलियां लहसुन की, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून भुना कुटा जीरा, 2 टेबलस्पून इमली का पानी, 2 टेबलस्पून चने, 1 टेबलस्पून नींबू का रस, 1 टेबलस्पून चीनी। अब तमाम चीजों को ब्लेंड कर लें और अब इसको डिश आउट कर लें। और अब बनाएंगे इमली की चटनी। 1 कप इमली का पल्प, न गाढ़ा न पतला, दरमियाना। 4 टेबलस्पून हरा धनिया, 2 लहसुन की कलियां, 1 छोटा टमाटर स्लाइसेस में कटा हुआ, 1 छोटी प्याज, 1 टीस्पून काला नमक, 1 टेबलस्पून आमचूर पाउडर यानी खटाई का पाउडर, 1 टेबलस्पून भुना कुटा जीरा, 1 टेबलस्पून भुना कुटा धनिया, 1 टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। एक टेबलस्पून नींबू का रस। और अब इन तमाम चीजों को ब्लेंड कर लें। और अब इसको डिश आउट कर लें।
अब चटनियाँ देखकर बन कबाब खाने का दिल कर रहा है, तो चलिए अब हम झटपट से बन कबाब बनाते हैं। झटपट बन कबाब बनाने की मुकम्मल रेसिपी आप ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं।